हेलो किड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल किड्स ब्राइट आइडियाज़। आज हम सीखेंगे साउंड ऑफ ए एन। से हम कैसे सीबीसी वर्ड बना सकते हैं और कैसे पढ़ सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। CAN कैन, कैन। FAN फैन, फैन। MAN मैन, मैन। PAN पैन, पैन। RAN रैन, रैन। VAN वैन, वैन। TAN टैन, टैन। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करिए, अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर करिए। मेरे चैनल में पहली बार विजिट करें तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेकर। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय दिस वीडियो।